आवाज मत लगाओ इन्हें, ये मरे हुए लोगों की बस्ती है। आवाज मत लगाओ इन्हें कि ये मरे हुए लोगों की बस्ती है। देख के दंगे ये या तो खामोश रहती है या फिर हंसती है। आवाज मत लगाओ इन्हें, ये मरे हुए लोगों की बस्ती है। मर चुकी है संवेदनाएं जिनकी, वो चिंगारी का काम करते हैं। मर चुकी है संवेदनाएं जिनकी, वो चिंगारी का काम करते हैं। अपने स्वार्थ में डूबकर वो इंसानियत को बदनाम करते हैं। धर्म की आड़ में ये तो हिंसा को सही समझती है। आवाज मत लगाओ इन्हें, ये मरे हुए लोगों की बस्ती है। आवाज मत लगाओ इन्हें, ये मरे हुए लोगों की बस्ती है। जाने मासूमों की मौत का सिलसिला कब रुकेगा, जाने मासूमों की मौत का सिलसिला कब रुकेगा। ये तो तब जागेंगे ना जब घर इनका कभी लुटेगा। किसी की छलकती आँखों को कब ये पोंछती है, किसी की छलकती आँखों को कब ये पोंछती है। आवाज़ मत लगाओ इन्हें, ये मरे हुए लोगों की बस्ती है। आवाज़ मत लगाओ इन्हें, ये मरे हुए लोगों की बस्ती है। हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई सब एक हैं, जमाने को बता दो। हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई सब एक हैं, जमाने को बता दो। अहिंसा हमारी राह, मानवता हमारा धर्म का नारा दो। अहिंसा हमारी राह, मानवता हमारा धर्म का नारा दो। ये तो सोच लेते जिनका अपना मरा, उन पे क्या गुजरती है। आवाज़ मत लगाओ इन्हें, ये मरे हुए लोगों की बस्ती है। आवाज़ मत लगाओ इन्हें, ये मरे हुए लोगों की बस्ती है।